सुबह से रानू चिड़िया और कालू कौवा अपने जंगल से दाने की तलाश में निकले होते हैं। वो उड़ते उड़ते थक जाते हैं पर उन्हें कहीं पर भी दाना नहीं मिलता और वो एक जगह पर रुक जाते हैं। अरे रानू बहन, हम उड़ते उड़ते कितनी दूर आ गए हैं, मैं तो बहुत थक गया हूँ। हाँ हाँ कालू भैया, मैं भी बहुत थक गई हूँ। लगता है अब तो रात भी इसी जंगल में गुजारनी होगी, वो भी भूखे पेट। अरे नहीं नहीं, मैं भूखा नहीं रह सकता। भूखे पेट मुझे नींद नहीं आती, हमें कुछ तो खाना होगा। अरे कालू भैया, भूख मुझसे भी बर्दाश्त नहीं होती, लेकिन आपने तो देखा हम इतनी दूर उड़कर आए हैं लेकिन हमें एक सूखा दाना भी नहीं मिला। वो दोनों ये सोचकर परेशान हो रहे होते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि वो जिस पेड़ के पास खड़े हैं वो एक जादुई पेड़ है और वो उनकी सारी बातें सुन रहा है। अरे क्या हुआ, आप दोनों इतने परेशान क्यों हैं? क्या आप दोनों को खाना चाहिए? हाँ हाँ पेड़ जी, हम सुबह से अपने घर से निकले हुए हैं, उड़ते उड़ते थक गए हैं पर अभी तक एक सूखा दाना भी नहीं मिला। हमें बहुत भूख लगी है। हाँ हाँ पेड़ जी, आप हमें बताएं, हमें खाना कहाँ मिलेगा? खाना तो तुम दोनों को कहीं नहीं मिलेगा, पर मैं एक जादुई पेड़ हूँ। मैं तुम दोनों की एक ही ख्वाहिश पूरी कर सकता हूँ। पर याद रहे, तुम दोनों जो भी मांगो सोच समझ कर मांगो। ठीक है पेड़ जी, आप हमें थोड़ा वक्त दें, हम आपस में मशवरा करके आपको बताते हैं। रानो बहन, आप जरा मेरे साथ चलिए। बताइए कालू भैया, आप पेड़ से क्या मांगने वाले हैं? मैं तो पेड़ से एक छोटा फल देने वाला पौधा मांगने वाली हूँ। हाँ रानू बहन, मैं भी फल देने वाला पौधा ही मांगने वाला हूँ। पर आप सोचे, छोटे पौधे पर तो अभी फल नहीं लगेंगे और हम कब से भूखे हैं। हाँ कालू भैया, आप कह तो ठीक रहे हैं, तो आप बताएं हमें क्या करना चाहिए? क्योंकि कालू कौवा बहुत होशियार होता है तो वो कहता है, अरे रानू बहन, आप ऐसा करें कि आप अभी के लिए पेड़ से खाना मांग ले और मैं आम देने वाला पौधा मांग लेता हूँ। इस तरह हम अभी भी भूखे नहीं रहेंगे और बाद में भी आम के पेड़ से लगने वाले आम मिल बांट कर खाया करेंगे। हाँ कालू भैया, आप ठीक कह रहे हैं, हम ऐसे ही करते हैं। तो वो दोनों दोबारा पेड़ के पास आ जाते हैं। हाँ तो बताओ, तुम दोनों ने क्या सोचा है? पेड़ जी, मेरी ख्वाहिश है कि आप मुझे बहुत सारा खाना दें जिससे मेरा और मेरे दोस्त का पेट भर जाए। और पेड़ जी, मेरी ख्वाहिश है कि आप मुझे एक छोटा पौधा दें जिसे लगाते ही वो फल देना शुरू कर दे। तो जादुई पेड़ दोनों की ख्वाहिशें पूरी करता है। रानू चिड़िया को बहुत सारा खाना देता है और कालू कौवे को फल देने वाला पौधा। अरे कालू भैया, अब जल्दी से खाना खाते हैं, फिर हम अपने जंगल जाएंगे और वहाँ जाकर ये छोटा पौधा लगाएंगे। तो वो दोनों मिलकर खाना खाते हैं और अपने जंगल की तरफ रवाना हो जाते हैं। क्योंकि वो पेड़ कोई आम पेड़ नहीं होता तो उससे लोगों के इरादों के बारे में पता चल जाता है। उसे पता चल जाता है कि कालू कौवा रानू चिड़िया को धोखा जरूर देगा। मुझे पता है ये कौवा इस चिड़िया को धोखा जरूर देगा, लेकिन मेरा इस चिड़िया को इस वक्त बताने से कोई फायदा नहीं होगा। अब तो वक्त ही इसे इसका सबक देगा। दूसरी तरफ कालू कौवे और रानू चिड़िया को अपने जंगल पहुंचते पहुंचते रात से सुबह हो जाती है। अरे कालू जी, आप पूरी रात कहाँ थे? मैंने पूरी रात भूखे पेट गुजारी और अब आप आए भी हैं तो ये पौधा लेकर, खाना कहाँ है? अरे गोरी बहन, आप सब्र करो, ये कोई मामूली पेड़ नहीं है बल्कि जादू ही है। इसे बोती ही इस पर फल लग जाएंगे। तो कालू कौवा एक छोटा सा गड्ढा खोदता है और इसमें पौधा लगाता है। देखते ही देखते पौधा बड़े दरख्त में बदल जाता है और इस पर बहुत सारे आम लग जाते हैं। अरे बाबा, ये देखो गोरी बहन, ये कितना बड़ा हो गया और इस पर कितने सारे आम लग गए। वो तीनों बहुत खुश होते हैं। गोरी कौवे जल्दी से पेड़ पर चढ़ती है और एक आम खा लेती है। अरे वाह कालू जी, ये आम तो बड़े मीठे हैं। मैंने ये पौधा आपके पास देखा था, इसका मतलब ये पेड़ हमारा है। नहीं गोरी बहन, ये पेड़ हम दोनों का है, इसलिए हम सब मिल बांट कर यहाँ से आम खाएंगे। अब हमें खाने की कोई भी कमी नहीं होगी। अरे चिड़िया, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? ये पौधा कालू जी लाए हैं, इसलिए ये हमारा है, इसमें तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं है। हाँ चिड़िया, गोरी बिल्कुल ठीक कह रही है, तुमने तो पेड़ से खाना मांगा था, पौधा तो मैंने मांगा था ना। अरे कालू भैया, आप ये क्या कह रहे हैं? हमारी बीच जो बात हुई थी उसी पर टिके रहे और गोरी बहन को समझाएं। अरे चिड़िया, मैं गोरी को क्या समझाऊं, वो बिल्कुल ठीक कह रही है। खबरदार, अगर तुमने मेरे आम के पेड़ से एक भी आम तोड़ा वरना मैं तुम्हारे पंख तोड़ दूंगा। अब चल भाग यहाँ से। अरे कालू भाई, आप ये ठीक नहीं कर रहे, आपने मुझे धोखा दिया, वरना मैं भी उस जादुई पेड़ से आम वाला पौधा ही मांगती। हाँ तो मांग ली थी, इन्होंने तुम्हें मांगने से मना तो नहीं किया था। अब चल जा यहाँ से और मेरे दिमाग खराब मत कर। तुम दोनों बहुत बुरे हो, तुमने मेरे साथ धोखा किया। याद रखना, तुम दोनों को इसकी सजा जरूर मिलेगी। इसके बाद रानू चिड़िया उदास होते हुए वहाँ से चली जाती है। अरे कालू जी, हमने उस चिड़िया को तो भगा दिया, अब हम ये आम महंगे दामों में बेचेंगे और जंगल के अमीर पक्षी बन जाएंगे। इस तरह वो दोनों पति पत्नी जंगल के परिंदों पर आम बेचते हैं और यूं ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। मम्मा मम्मा, मुझे सूखा दाना नहीं खाना, वो कालू अंकल के पेड़ पर कितने ज्यादा आम लगे हैं, अब वहाँ से मेरे लिए काम तो कल नहीं आए ना।
अरे बेटा, मैं ऐसा नहीं कर सकती। वो बहुत बुरे और धोखेबाज कौवे हैं। वो अपने मतलब के लिए दूसरों का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए मैं उनसे आपके लिए आम नहीं खरीद पाऊंगी। अभी आप ये सूखा दाना खा लें। मैं कोशिश करूंगी कि आज आपके लिए कोई मीठा सा फल ला सकूं। ये कहकर रानू चिड़िया अपने घर से निकल जाती है। दूसरी तरफ कालू कौवा और गोरी कौवे मजे से अपने आम बेच रहे होते हैं। रानू चिड़िया बहुत ढूंढती है, लेकिन उसे कोई भी फल नहीं मिलता, तो वो थक हार कर वापस उसी पेड़ के नीचे आकर रुक जाती है। अरे चिड़िया, तुम दोबारा यहाँ क्या कर रही हो? मैं सिर्फ एक ही ख्वाहिश पूरी करता हूँ, जो मैं तुम्हारी पूरी कर चुका हूँ। पता है पेड़ जी, मैं अपने लिए दाना ढूंढ रही थी, तो मैं बहुत थक गई थी, इसलिए आराम करने के लिए यहाँ रुकी हूँ। अरे, मैंने तो तुम्हारे इस दोस्त को जादुई आम देने वाला पौधा दिया था, तो तुम दाना क्यों ढूंढ रही हो? तो रानू चिड़िया उदास होकर जादुई पेड़ को सब बता देती है। अरे चिड़िया, तुम बहुत भोली हो। मैं तो बहुत पहले ही उस कौवे के इरादे समझ गया था, लेकिन ये तुम्हारे लिए अच्छा हुआ। इससे तुम्हें ये सबक मिल गया कि कभी भी किसी पर आंख बंद करके भरोसा नहीं करना चाहिए। अब लो, मैं तुम्हें एक और पौधा देता हूँ, और उन कौवों को तो मैं सबक जरूर सिखाऊंगा, ताकि वो दोबारा किसी को धोखा ना दे सके। पर पेड़ जी, आपने तो कहा था कि आप सिर्फ एक ही ख्वाहिश पूरी करते हैं, फिर ये सब कैसे होगा? अरे नहीं छोटी चिड़िया, मैं एक जादुई पेड़ हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। एक ख्वाहिश पूरी करने का इसलिए कहता हूँ क्योंकि फिर सारे परिंदे मुझे परेशान करते हैं। अपनी छोटी छोटी मुश्किलें खुद हल करने के बजाय मेरे पास ले आते हैं। मैं समझ गई पेड़ जी, मैं आपका ये राज किसी को नहीं बताऊंगी। मेरी मदद करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं चलती हूँ, मेरी बेटी मेरा इंतजार कर रही होगी। ये कहने के बाद रानू चिड़िया अपने जंगल की तरफ रवाना हो जाती है। वो घर पहुंचती है, अपनी बेटी के साथ मिलकर वो छोटा पौधा लगाती है, और वो पौधा एकदम बड़ा हो जाता है और उस पर कई किस्म के फल लग जाते हैं। वो दोनों माँ बेटी मिलकर पेट भर फल खाती हैं। एक बहुत गुस्से वाला तोता होता है, जिसे सब परिंदे बहुत डरते हैं, और उसे बहुत भूख लगी होती है। वो खाने की तलाश में जंगल आया होता है। वहाँ उसे कालू कौवे और गोरी कौवे के पास आम दिख जाते हैं, तो वो उनके पास आ जाता है। कौवो, मैं बहुत दूर से यहाँ खाने की तलाश में आया हूँ। मैं कई दिनों से भूखा हूँ, इसलिए मुझे 1 किलो आम दे दो। तोते को देखकर गोरी कौवे के दिल में लालच पैदा होता है। तोते जी, हमारे आम बहुत मीठे हैं, इसलिए किलो 500 का बेच रहे हैं हम। अरे, मुझे जल्दी से आम दे दो, मुझे पैसे से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो गोरी कौवे तोते को आम दे देती है, और वो आम लेकर अपने घर आ जाता है। जब वो आम खाता है तो वो आम बहुत कड़वे होते हैं। तोता बहुत गुस्सा हो जाता है और कौवों के पास आ जाता है और उनकी खूब पिटाई करता है। एक तो आम इतने महंगे बेच रहे हो, और वो भी इतने कड़वे। आज की पिटाई याद रही तो आगे से किसी के साथ धोखा नहीं करोगे। इसके बाद तोता वहाँ से चला जाता है। तो गोरी कौवे जल्दी से एक आम खाती है। अरे कालू जी, ये आम अचानक से इतने कड़वे कैसे हो गए? फल तो बिल्कुल मीठे थे। दूर खड़ी रानू चिड़िया ये सब देख रही होती है और उनके पास आ जाती है। अरे गोरी बहन, ये तुम्हारे कर्मों के फल हैं जो कड़वे हो गए हैं। ये तुम्हें दूसरों को धोखा देने की सजा है। अरे छोटी चिड़िया, ये तुम्हारे पास इतने किस्म के फल कहाँ से आए? अरे गोरी बहन, ये मेरे जादुई पेड़ के फल है, जो मैं जरूरतमंद परिंदों में मुफ्त में बांटती हूँ, पर ये तुम्हारे लिए नहीं है। इसके बाद रानू चिड़िया अपनी बेटी के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजारती है। तो इससे हमें ये सीख मिलती है कि दूसरों का बुरा करके हम अपना भला कभी नहीं कर सकते, क्योंकि जो हम दूसरों को देते हैं वो हमारे पास भी लौट कर आता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। और हाँ, कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।